फर्स्ट टाइम में ये आते हैं? फर्स्ट टाइम में आते रहते हैं यहाँ पर। आते रहते हैं आप? टेस्ट लगता है मेरे को। अच्छा लगता है। पहली बार आ रहे हैं कि आप आते हैं? हम तो आते हैं, खाते हैं। क्या नाम हो गया आपका? अशोक कुमार यादव। तो जी आज आ गए हैं हम राकेश एग रोल और ऑमलेट सेंटर, जो कि भैया आपको स्कूल ब्लॉक मदर डेयरी रोड के पास, यहाँ पे प्राइमरी स्कूल है, यहीं पे आपको भैया मिल जाएंगे। और भैया से भी मिलवाते हैं क्या क्या बनाते हैं, वो भी आपको बताते हैं। क्या नाम हो गया आपका? राकेश। राकेश जी, लोकेशन एक बार बता देंगे? ये है मदर डेयरी रोड, मदर डेयरी रोड, स्कूल ब्लॉक सकरपुर। ब्लॉक सकरपुर। प्राइमरी स्कूल पीछे है और फुट ओवर ब्रिज है। क्या टाइमिंग क्या रहता है? टाइमिंग 5 बजे से 11 बजे तक होता 5 बजे से 11 बजे रात। अरे वाह। है। लाइट बटर भी होता है, अमूल बटर भी होता है। अच्छा, जिनको जो- लाइट में खाना हो नॉर्मल हाँ। 40 का होता है, वो नॉर्मल खा सकते हैं। जिनको अमूल में खाना हो वो अमूल बटर होता है, वो 50 का होता है। अरे वाह, 10 रुपये एक्स्ट्रा। 10 रुपये एक्स्ट्रा है। अरे वाह। तो आज क्या क्या खिलाने वाले हैं? तीनों स्पेशल है वैसे तो नॉर्मल। मुझे आप एक क्रीम पनीर चीज़ बटर एग रोल और ये एक ऑमलेट खिला दीजिए, 2 ऑप्शन। और कैसे क्या बनाते हैं ये आप सारा मटेरियल घर पे ही प्रिपेयर हो गया? सारा हो गया। क्या क्या है मुझे एक बार बताइए। ये हरी चटनी है, ये हरी जो धनिया चटनी। मिर्च अदरक लहसुन का तैयार होता है। धनिया ये मिर्च मोमोज की चटनी है, जिनको ज़्यादा स्पाइसी चाहिए तो अरे वाह। ये घर की बनी होती है सब। ये जी मोमोज की चटनी, जी। ये ग्रीन चटनी, और इसमें क्या क्या रहता है? एक हो गया ये जिंजर है, जिंजर, टमाटो है, टोमेटो, ग्रीन चिल्ली है, ग्रीन चिली, ऑनियन और धनिया। और टमाटर वगैरह। और इसमें भी क्या क्या रहते हैं? इसमें वे सारे वेजिटेबल्स है रोल के लिए। जैसे कि वेजिटेबल में जैसे आप 2 ऑप्शन रहता है। अगर आप चाउमीन, यहाँ पे आपको दिख जाएगा, चाउमीन डलवा के खाना चाहे तो चाउमीन डलवाइए। अगर आपको वेज के साथ ही खाना है हाँ, तो आप वेज के साथ भी खा इसमें सकते पत्ता गोभी, प्याज, शिमला मिर्च, गाजर, अदरक, ये सब सारे वेजिटेबल सारी वेजिटेबल होते हैं। चना, शिमला मिर्च रोटी वगैरह। को। अरे वाह। फ्रेश अमूल बटर, सिर्फ यहाँ पे आपको अमूल बटर ही मिलेगा। फुल हाइजीन और पूरा जेन्यून मटेरियल रखते हैं।
वेज वाला भी ऑप्शन मिल जाएगा। तो ये एक बेस्ट चीज़ है भैया के पास। बटर ये अमूल का ही यूज़ करते हैं और बहुत ही बेहतरीन टेस्ट, बाकी तो बताइए। चलिए भैया से बताते हैं कि कैसा टेस्ट लगा। क्या भैया, क्या नाम हुआ अपना? नाम पंकज है मेरा, पंकज। पंकज जी, क्या भैया आप फर्स्ट टाइम ही यहाँ आते हैं? फर्स्ट टाइम ये मैं आते रहता हूँ यहाँ पर। आते रहते हैं आप? उसका टेस्ट लगता है मेरे को। अच्छा लगता है। और सबसे बेस्ट है कि भैया एकदम अमूल बटर जो हाँ, बट हाइजीन फुल आपको मेंटेन मिलेगा। थैंक यू भैया। पहली बार आ रहे हैं कि आप आते हैं? हम तो आते हैं, खाते हैं। क्या नाम हो बहुत गया अच्छा आपका? अशोक कुमार यादव। अशोक कुमार यादव भैया ऑटो चलाते हैं और रेगुलर भैया ऑमलेट खाने आ ही जाते हैं। कैसा टेस्ट लगा भैया? बहुत अच्छा है। हाँ, बहुत अच्छा है। 1 से 10 में कितना भैया को नंबर मिलेगा? 10 में हाँ, कितना नंबर भैया को देंगे? कम से कम पूरे होना चाहिए। 10। अरे हाँ। वाह, धन्यवाद भैया। चलिए भैया आप एक फटाफट मेरे लिए बनाइए। थोड़ा प्रोसेस भी हमें बता दीजिएगा। बिल्कुल सर, 1 मिनट। हाँ, हरी मिर्च डाल दीजिए और ये धनिया, धन्यवाद। तो आपका ये वाला लगा दो है ना? हाँ, इसमें 2 से? ये लगा दीजिए स्पेशल। 2 बना दें। हाँ, ये जी 1, इसमें 2 एग डलता है। इसमें हाँ डबल है, सब में डबल है क्या? नमक ये नमक और ये अदरक आ गया, अदरक प्याज, प्याज। ये बेस होता है, घर का बना होता है ये। अच्छा जी, ये घर का बना होता है। ये घर का बना हुआ है। हाँ, इस पे तैयार कर दिया। जी आ गया ये तवा पे। इसका बहुत ही बेहतरीन कलर। क्या बना दिया? बहुत ही बेस्ट तरीके से।
पनीर, ढेर सारा पनीर, फिर से पनीर। तो भैया ने अमूल बटर में हम ट्राई करते हैं। भैया वेजिटेबल से रखो या चाउमीन भी? दोनों मिक्स कर दो। मैं दोनों मिक्स करवा रहा हूँ, वेजिटेबल और चाउमीन। चटनी आप में सारे रखें? हाँ, अभी यही इसलिए आ जाएगा ग्रीन चटनी। अभी देखिए दोनों पे ग्रीन चटनी आ गई। और ये भैया जो अभी भैया ने बनाया वो आ गया। इसके आगे जो प्याज, स्पाइसेस आप अपने अकॉर्डिंग जैसा चाहे वैसा रख सकते हैं। ये मोमोज की चटनी और ये मीट की चटनी, रेड पेपर, ये ग्रीन केचप, ये मेयोनीज, ये क्रीम, ये जी क्रीम। ये कौन से क्रीम है? क्रीम मधुसूदन। और ये चीज़, ये भी बहुत अच्छी है। ये भी चीज़ हाँ ये है। ये जी स्पेशल ग्रीन पनीर चीज़। चीज़ बटर एग रोल। ये जी क्या बन गया? क्रीम क्रीम पनीर चीज़ बटर एग रोल। क्रीम पनीर चीज़ बटर एग रोल। अब मेरा बनने जा रहा है क्रीम पनीर चीज़ बटर ऑमलेट। इसमें अंडा आ गया और इसमें नमक, जी अदरक, टमाटर, हरी मिर्च, प्याज, टमाटर, धनिया, सब कुछ भैया ने डाल दिया। अब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा। ये जी आ गया अमूल मक्खन, पूरा
चीज़ पनीर बटर एग रोल। तो जी चलिए टेस्ट करके बताते हैं कैसा टेस्ट बना है। स्पेशल बटर क्रीम रोल एग रोल। बहुत ही अमेजिंग टेस्ट। और ये देखिए स्टफिंग, अगर आप एक बार शुरू करेंगे तो आप रुकने का नाम नहीं लेंगे। बहुत ही अमेजिंग टेस्ट, सब कुछ बहुत बेस्ट। एक एक आपको वेजिटेबल्स का प्रॉपर टेस्ट आएगा। स्टफिंग देखिए आप, बहुत ही बेहतरीन। हल्की हल्की गार्लिक का टेस्ट और सब कुछ का आपको टेस्ट पता चलने वाला है। और अमूल बटर का तो क्या ही बताए, बहुत ही अच्छा टेस्ट आ रहा है। आप भी आइए, खाइए और हमें टेस्ट बताइए कि आपको कैसा लगा, कमेंट सेक्शन में बताइए। और ऐसे ही नए नए वीडियो देखने के लिए हमारे साथ जुड़िए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और अगर आप ऐसे नए नए वीडियो देखना चाहते हैं तो बेल आइकॉन भी ज़रूर दबाएं, जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाएगा। तो चलिए अब मिलते हैं अगली वीडियो।